हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टैग बॉम्ब के दोस्तों। यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप यूज करते हैं इन्फिनिक्स हॉट 10 प्ले का फ़ोन या इन्फिनिक्स का कोई भी फ़ोन है दोस्तों और इसमें साउंड प्रॉब्लम है, आपको जो है वॉल्यूम जो आपका है साउंड जो है वो बहुत ही डीप है, यानी आप इसको इंक्रीज़ करना चाहते हैं, साउंड बढ़ाना चाहते हैं, साउंड क्वालिटी को या साउंड बढ़ाना चाहते हैं, तो सबसे पहले सेटिंग ओपन करिए। यहाँ पर मिलेगा साउंड का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ बेसिक सेटिंग हमें करनी है, जैसे कि यहाँ पर मीडिया जो वॉल्यूम है इसको आपको फुल कर देना है और यहाँ से सारा वॉल्यूम आप एडजस्ट कर सकते हैं। लेकिन अभी तो ये बेसिक चीज़ें हैं, यहाँ पे आप लोग जान लीजिए। इसके बाद जो एडवांस चीज़ें करेंगे वो आप लोग आगे देखते रहिए और हम जो 100% सिक्योर हैं। और यहाँ पे सबसे नीचे आएंगे, साउंड एनहेंसमेंट का ऑप्शन है, हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बेस लाउडनेस का ऑप्शन मिलता है, इसको आप लोगों को फाइनली ऑन कर देना है। जिससे आप लोग इस ऑप्शन को ऑन कर देते हो, ऑन करने के बाद यहाँ पे आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस मिलता है। अब यहाँ पे दोस्तों एक बार और बैक आ जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं हम सेटिंग में आ चुके हैं फिर से। अब यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, जो सर्च बार आपका दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे दोस्तों आपको सर्च करना है, जो मैं सर्च कर रहा हूँ सेम यही चीज़ आप लोगों को सर्च करना है। बिल्ड आपको लिखना है, BUILD, बिल्ड लिखना है। बिल्ड नंबर का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर से आपको बिल्ड नंबर का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप लोगों को 7 से 8 बार लगातार क्लिक करना है। जैसे लगातार क्लिक करेंगे आपके स्क्रीन पर आपसे पासवर्ड मांगेगा, जो भी आपका स्क्रीन पासवर्ड है वो यहाँ पे बना दीजिए। इसके बाद आपके फ़ोन में डेवलपर मोड ऑन हो जाता है। जब आपके फ़ोन में डेवलपर मोड ऑन हो जाएगा तब आप लोगों को एडवांस चीज़ें करनी है, जैसे कि आपको फिर से यहाँ पे सर्च पर क्लिक करना है। और सर्च पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे दोस्तों जो डेवलपर मोड हमारा था वही चीज़ हम सर्च करेंगे, डेवलपर मोड आ जाएगा। यहाँ पे डेवलपर आप लोग लिखेंगे DEVELOPER, डेवलपर जैसे ही लिखते हैं आप लोग देख सकते हैं डेवलपर ऑप्शन का आपको स्क्रीन पर ऑप्शन मिल जाता है। इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर थोड़ा नीचे आना है, थोड़ा नीचे और आना है। इसके बाद फाइनली आप लोग देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, ये ऑप्शन आपको मिलेगा डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम का ऑप्शन। ये यहाँ पे देख सकते हैं, ये ऑप्शन है, इसको आप लोगों को ऑन कर देना है। और यहाँ पे जैसे डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम जो आप लोग ऑन कर देते हैं, ऑन करने के बाद फाइनली दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, बैक आ जाना है। और यहाँ पे फिर से आप लोगों को जो सेटिंग में सर्च बार है, इस यहाँ पे फिर से आप लोगों को सर्च करना है। यहाँ पे आप लोगों को सर्च करना है MONO, यानी मोनो लिखेंगे तो मोनो ऑडियो का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मोनो ऑडियो का ऑप्शन ऑफ रहेगा, तो आप लोगों को दोस्तों इसको ऑन कर देना है। और जिससे आप लोग ऑन कर देते हैं, इसके बाद 100% आप देखेंगे दोस्तों आपकी लगभग ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम सॉल्व हो गई होंगी। और जिन लोगों के फ़ोन में नहीं हुई हैं वो लोग अपने फ़ोन को पहले अपडेट कर दीजिए। फाइनली दोस्तों 100% में से 90% चांस है कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए।